जय हिंद दोस्तों, क्या हाल चाल है आप लोग का। आई थिंक यार आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। गाइज बॉट की तरफ से एक और यहाँ पे काफी कमाल का ईयरबड्स लॉन्च हो चुका है, जो कि गाइज यहाँ पे बॉट का निर्वाणा ION ANC एंड इसके ऊपर लगभग सारे यूट्यूबर्स ने वीडियोज भी बना दिया है एंड इसकी अच्छे से बड़ी बड़ी तारीफें भी की है। बट गाइज जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा, मैंने वहां पे लिखा है कि इसको आपको बाई नहीं करना चाहिए। एंड ऐसा मैं गाइज यहाँ पे क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि गाइज मुझे नहीं लगता कि 2500 रुपए के प्राइस में आप लोग को ये वाला ईयरबड्स बाई करना चाहिए। एंड ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ आगे आप लोग को वीडियोज में पता लग जाएगा। सो अगर आप लोग भी इसको लेने का सोच रहे हो तो इस वीडियो को जरूर से जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में आप लोग के सारे डाउट्स तो क्लियर हो ही जाएंगे एंड आप लोग को ये भी पता लग जाएगा कि आप लोग को इसको बाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। एंड जो भी इसके प्रॉब्लम्स है वो मैं आप लोग के साथ इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। सो आप लोग यार इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना एंड शुरू से लेकर अंतिम तक वॉच करना। एंड अगर आप लोग भी टेक गैजेट में इंटरेस्ट रखते हो तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना। सो चलो यार आज की इस वीडियो को बिना किसी तरीके शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइज मैं आप लोग को इसके फीचर्स के बारे में बता देता हूं, वरना गाइज कुछ लोग कमेंट में बोलेंगे कि मैं जो हूं इसके खिलाफ वीडियो बना रहा हूं। बट गाइज मैं इतना चाहता हूं कि आप लोग के जो पैसे वो वेस्ट ना जाए, आप लोग अपने यूज के रिकॉर्डिंग अच्छा सा ईयरबड्स बाई करें। इसमें गाइज आप लोग को सबसे जो इसका हाईलाइटेड फीचर है वो है गाइज इसका बैटरी लाइफ। इसमें गाइज देखो आप लोग को 120 आवर्स का बैटरी लाइफ देखने को मिल जाता है, जो कि गाइज सच में यार बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है। क्योंकि गाइज इस प्राइस रेंज में आप लोग को किसी भी ईयरबड्स में इतना ज्यादा बैटरी बैकअप देखने को नहीं मिलता है। एंड उसके बाद गाइज इसका सेकंड जो इसका हाईलाइटेड फीचर है वो है गाइज इसका ANC। इसमें गाइज देखो 32 dB का ANC देखने को मिल जाता है। बट गाइज ये तो गाइज यहाँ पे कॉमन है, इस प्राइस रेंज में आप लोग को और भी ईयरबड्स है जो कि यहाँ पे 32 dB का ANC प्रोवाइड कर देते हैं। एंड इसमें आप लोग को देखो 60 ms का लो लेटेंसी भी देखने को मिल जाता है, तो गेमिंग वगैरह भी आप लोग काफी अच्छा इसमें कर सकते हो। एंड इसमें आप लोग को म्यूजिक में आप लोग को डुअल इक्वलाइजर मोड देखने को मिल जाता है, तो आप लोग अपना जो भी इक्वलाइजर सेट करना चाहते हो आप लोग कर सकते हो। एंड इसमें गाइज आप लोग को देखो एप्लीकेशन सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, तो आप लोग अपने ईयरबड्स को फुल्ली तरीके से यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो। जो भी यहाँ पे इक्वलाइजर मोड है वो सारी चीजें आप लोग चेंज कर सकते हो। ENC आप लोग को ऑन रखना है या नहीं रखना है, आप लोग सारी चीजें एप्लीकेशन के अंदर कंट्रोल कर पाओगे। एंड उसके बाद गाइस देखो आप लोग को और भी इसमें फीचर देखने को मिलते हैं, जैसा कि आप लोग देखो इसमें IPX4 रेटिंग देखने को मिल जाता है। तो भाई ये भी यहाँ पे एवरेज है, मैं आप लोग को ज्यादा अच्छा नहीं बोलूंगा। इस प्राइस रेंज में आप लोग को कम से कम तो भाई यहाँ पे IPX5 देना चाहिए। एंड बाकी गाइस इसमें और आप लोग को एक दो फीचर देखने को मिल जाते हैं। आप लोग को इसमें इन ईयर डिटेक्शन देखने को मिल जाएगा एंड आप लोग यहाँ पे एक साथ आप दो डिवाइस को यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हो, तो ये सारे आप लोग को फीचर देखने को मिल जाएंगे, जो कि गाइज मैं कहूंगा कि इस प्राइस रेंज में यहाँ पे ये कॉमन फीचर हो जाते हैं। चलो गाइज अब बात कर लेते हैं कि आप लोग को इसमें कौन से फीचर्स है जो कि गाइज मुझे यहाँ पे अच्छा नहीं लगा एंड आप लोग भी गाइज यहाँ पे उसी का वेट कर रहे हो। सो चलो मैं आप लोग को बताता हूँ। सबसे पहला जो यहाँ पे इसका फीचर्स है वो है इसका ब्लूटूथ का वर्जन। इसमें गाइज आप लोग को 5.2 देखने को मिल जाता है। भाई अभी के टाइम में जो यहाँ पे 1000 रुपए के ईयरबड्स आते हैं ना, उसमें भी आप लोग को 5.3 जो यहाँ पे लेटेस्ट वर्जन है वो आता है। बट इसमें पता नहीं क्यों इन्होंने यहाँ पे 5.2 दे रखा है, तो ये मुझे यहाँ पे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। एंड सेकंड जो है इसका गाइज यहाँ पे मुझे यहाँ पे ईयरबड्स जो है ना उसका यहाँ पे डिजाइन बिल्कुल भी मुझे अच्छा नहीं लगा। ये जो है गाइज यहाँ पे काफी ज्यादा बड़ा हो जाता है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। ये जो यहाँ पे काफी ज्यादा बड़ा है, इन्होंने गाइज यहाँ पे बैटरी बढ़ाने के चक्कर में इसको काफी ज्यादा बड़ा कर दिया है। सो देखो एज जो यहाँ पे 20 ईयर से नीचे है ना, तो भाई मुझे नहीं लगता कि आप लोगों में ये फिटिंग हो पाएगा। एंड आप लोग यार इसको पहन के यहाँ पे जिम वगैरह भी जाओगे ना, तो आप लोग को काफी ज्यादा दिक्कत होगा, आप लोग के कानों में पेन होने लगेगा। एंड सबसे पहली बात तो ये आप लोग के कानों में जल्दी आएगा नहीं एंड आप लोग को कंफर्टेबल भी फील नहीं होगा। सो अगर आप लोग का भी ईयर्स जो यहाँ पे काफी ज्यादा छोटे हैं तो भाई इसको अवॉइड करना, इसको आप लोग ना ही लेना, क्योंकि जिससे आप लोग को काफी ज्यादा दिक्कत हो सकता है। सो तीसरा जो पॉइंट है वो है यहाँ पे इसके वाटर रेसिस्टेंट रेटिंग को लेकर। इसमें गाइस देखो आप लोग को यहाँ पे IPX4 यहाँ पे रेटिंग देखने को मिल जाता है। बट यार 2500 रुपए के प्राइस में अगर आप लोग कोई ईयरबड्स बाई कर रहे हो तो कम से कम आप लोग को IPX5 तो यहाँ पे मिलना चाहिए। सो ये चीजें गाइस मुझे यहाँ पे थोड़ा सा डिसपॉइंट लगा, ज्यादा नहीं बोलूंगा, बट ये भी आप लोग को यहाँ पे इंप्रूव करना चाहिए था। सो आप लोग यार अपना ओपिनियन कमेंट में जरूर बताना कि आप लोग को इसके कौन कौन से फीचर्स अच्छे लगे एंड आप लोग को कौन कौन से यहाँ पे बेकार लगे हैं। एंड भाई बॉट के मैं पिछले ईयरबड से मैं इसको कंपेयर करूँ ना, जो बॉट का 454 ANC है उसमें गाइस देखो जितने फीचर्स इन्होंने दे रखे हैं उसका गाइस सिर्फ और सिर्फ प्राइस 2000 रुपए एंड उसमें आप लोग को इससे भी ज्यादा फीचर्स मिल जाते हैं। बट इसमें गाइस आप लोग को उतने सारे फीचर्स देखने को नहीं मिलते हैं। एंड भाई म्यूजिक क्वालिटी भी कोई इसका खास नहीं है, आप लोग को बेस अच्छा देखने को मिल जाएगा, बाकी इसका भी एवरेज है। जैसा कि इसके बॉट के यहाँ पे पहले वाले ईयरबड्स आए हैं ना ION, जो आप लोगों ने परचेस किया होगा, सेम टू सेम उसी के जैसा जो है इसका ऑडियो क्वालिटी है, तो कोई भी ज्यादा यहाँ पे डिफरेंट नहीं है। चलो मैं आप लोगों को अब क्लियरली बता देता हूँ कि ये ईयरबड्स यहाँ पे किन लोगों को बाई करना चाहिए एंड किसको नहीं करना चाहिए। देखो अगर आप लोग को यहाँ पे कॉलिंग अच्छा चाहिए एंड आप लोग को
बैटरी लाइफ ज्यादा चाहिए तब आप लोग इस ईयरबड्स को यहाँ पे बाई करना, अदरवाइज आप लोग मत करना। एंड अगर आप लोग सोच रहे हो कि आप लोग यहाँ पे गेमिंग हाई लेवल का करने के लिए तो भाई मुश्किल है। एंड अगर आप लोग सोच रहे हो कि कोई ईयरबड्स आप लोग ज्यादा देर तक लगा के रखने के लिए तो ये आप लोग के लिए कंफर्टेबल नहीं है। एंड इस प्राइस रेंज में आप लोग को और एक दो ईयरबड्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे इसी का है बॉट का आप लोग को 454 जो यहाँ पे ANC है। एंड आप लोग को एक रियलमी का भी आता है T300, वो भी आप लोग ले सकते हो। एंड अगर आप लोग कमेंट करोगे तो इन तीनों के ऊपर मैं आप लोगों को एक डिटेल वीडियो बना के दे दूंगा। बट गाइज मेरा जो ओपिनियन है वो तो गाइज यही रहेगा कि आप लोग इसको स्किप करके आप लोग जो बॉट का 454 ANC है या फिर आप लोग यहाँ पे रियलमी का T300, इन दोनों में से कोई भी ले सकते हो। एंड वो आप लोग को सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे 2000 में मिल जाएंगे। एंड सेम फीचर्स आप लोग को मिल जाएंगे। बैटरी लाइफ भाई आप लोग यहाँ पे 120 आवर्स लेके क्या करोगे यार, आप लोग को यहाँ पे 50 से 40 आवर्स के आसपास भी मिल जाना तो आप लोग को बैटरी बैकअप काफी सही है। तो मेरा जो ओपिनियन था वो तो गाइज मैंने आप लोग को बता दिया। बाकी गाइज आप लोगों को कोई क्वेरी वगैरह है तो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हो। सो आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।